Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates. इम्तियाज अली सनो श्री अलाउद्दीन कुरैशियाज अहमद खान सनो जनाब मोहम्मद इब्राहिम मोहम्मद आबिद सनो एजाज अहमद। और दूसरी बात यह कि मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को कोई तकलीफ नहीं हो, इसलिए आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ ना करेंगे, साइलेंट कर। देखो आपका एक का फ़ोन आएगा, सिस्टम कर लो। और अभी मैं 10 मिनट और भी आ रहे हैं, आपकी क्लास स्टार्ट होने वाली है। आप जिस भी पॉइंट में ये लोग पढ़ा रहे हो उस पॉइंट में कोई भी क्वेश्चन हो आप पूछिए। आपके जहन में कोई भी क्वेश्चन आ गया है आप चुपचाप लिखते रहिए, ठीक है। और वो आप पूछ सकते हैं, आपका पूरा अधिकार है एक एक जानकारी लेने का। आप जिस मकसद से आए, कोई भी हेजिटेशन, कोई भी हिचक रखने की जरूरत नहीं है। हमारे डॉक्टर साइंटिस्ट सबसे पहले आगे अपना नंबर लिखते हैं, इसीलिए कि कल को आप गोट फार्मिंग करेंगे तो कहीं भी अटकेंगे तो मेरा फोन लगाने लगा, लेकिन ये लोग आपको हमेशा हेल्प करेंगे, ठीक है ना। और कोई भी दिक्कत परेशानी हो इनसे बिंदास पूछने का आपका अधिकार है। बस ये कि थोड़ा सा अपना तालमेल बना के रखिएगा। और मैं आपको चीज़ जरूर आपको देख रहे होंगे, ये इन्होंने एक किताब बहुत अच्छी निकाली, जिसके लिए उस वक्त की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने इनको सम्मानित भी किया था। और बापू की बकरी जब ये CIRT करते और बहुत शानदार उसको लिखा था, कविता के रूप में लिखी था, शायद जाएगा चले ना। तो किताब आप लीजिएगा, उसको इन्होंने बकरी पालन का पूरा ही उसमें ब्यौरा दे डाला है। और उसको ले लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। होशियार हर फील्ड में ये पढ़ा सकते हैं। ये श्री अमृतसर जी निकल गया है, वो बहुत काबिल आदमी है। तो आप, मैं यही चाहता हूँ कि आप लोग इनसे अच्छे से अच्छा ध्यान लेके जाए, कोई हिचक नहीं रखे अपने अंदर। जो भी पूछना चाहता है पूछिए, कोई दिक्कत नहीं। बस ये है कि जो पॉइंट पे पढ़ाया जा रहा है उसी पॉइंट पे, अगर आउटर कोई क्वेश्चन है उसको आप नोट कर लीजिए। जब परसों हम फार्म पर जाएंगे, वहाँ हम सबसे कहते हैं सर्टिफिकेट बढ़ने के बाद या बढ़ने से पहले कि आपके दिमाग में कोई भी क्वेश्चन है जो नहीं क्वेश्चन इन योर माइंड, आप हमसे पूछ सकते हैं, हम उसका जवाब देने के लिए हमारी टीम तैयार है। तो मैं श्री भारती साहब को आमंत्रित करता हूँ, जरा परिचय लें।